बहुत ज़्यादा बारिश हो चुकी है, पानी काफ़ी ऊपर आ गया है। पानी घरों के अंदर जाना शुरू हो गया है। अल्लाह पाक अपना रहम फरमाए। तकरीबन 1.5 फुट पानी गली में भर गया है। हालात काफ़ी ख़राब हो रहे हैं और बारिश अभी तक हो ही जा रही है। अल्लाह पाक अपना करम फरमाए। सुबह 5 बजे के बाद बारिश शुरू हुई थी और 1 घंटे से ज़्यादा हो गया। तो अभी भी आसमान पे काले बादल छाए हुए हैं। पानी घरों के अंदर जाना शुरू हो चुका है। गाड़ी भी आपको नज़र आ रही कल्टस तो पानी के अंदर डूबती जा रही है।